अस्सलाम वालेकुम, आई होप यू आर ऑल डूइंग ग्रेट। तो गाइज़, अगर आप लोग चिकन कौरमा बनाना चाहते हैं और वो भी ऐसा कि उंगलियां चाटते रहें, तो आपको जाके मेरी ये लॉन्ग वीडियो चिकन कौरमा वाली रेसिपी देखनी होगी। जाएं मेरी लॉन्ग वीडियो देखें, उसमें मैंने अपनी चिकन कौरमा रेसिपी शेयर की हुई है जो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है और बहुत ही मतलब पसंद की गई है। तो अभी जाएं मेरी लॉन्ग वीडियो देखें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी ये वीडियो। अगर आपको मज़ीद किसी रेसिपी की ज़रूरत है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब मस्ट करें। और हाँ, वेट लॉस जर्नी भी मैंने शेयर किया हुआ है, वो भी जाके फॉलो करें।